अस्सलाम वालेकुम। डिस्कवर पाकिस्तान में मैं हूं चौधरी तारिक अली। कहते हैं फ़न किसी के महरास नहीं होता। आज हमारे साथ एक ऐसे बुज़ुर्ग मौजूद हैं जो सीटी के साथ परिंदों की और मुख्तलिफ नगमों की आवाज़ें निकालते हैं। आइए जानते हैं इन बुज़ुर्गों ने कब ये काम शुरू किया और कितने अरसे से ये काम जारी रखे हुए हैं। जी, ये आप बताइएगा कि आपका नाम क्या है और आपने ये काम कब से स्टार्ट किया। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अल्लाह रखा है। मुझे 40 साल से ये काम कर रहा हूँ साहब मैं। लेकिन ये बस पुलिस तमाशे वाले होते थे, वो बेचते थे, उनसे मैंने सीखा। पहले मैं मजदूरी करता हूँ, ये मेरे पास फन है। चिड़िया तोते की आवाज़ें इसके अंदर बजाता हूँ और बच्चों की रोज़ी कमाता हूँ। ये तो आपको बताता हूँ, चिड़िया तोते। ये चिड़िया तोते अभी गाने की नूर जहां का गाना है। गाना नूर जहां दा देश दा राजा मैं मारा दूसरा गाना सी वे मंजिली वाले। तीसरा गाना है थानू नहर वाली पुल से बुला के। जी, अल्लाह रखा साहब, ये बताइएगा कि ये काम आपने किस वजह से, किस मजबूरी में शुरू किया। ये जी मैं लाहौर में था, मजदूरी करता था। एक आदमी पुतली तमाशे वाला वो बेचता था। ये दोनों मेरी टांगें ख़राब हो गई थी फ्लड की वजह से, और बड़े आदमी की टांगें कहीं काटी गई है, कहीं से बाहें काटी गई, लेकिन अल्लाह पाक ने मुझे बचा दिया बीमारी से। 4 साल तक मेरी लत्तें ख़राब रही हैं। फिर मैंने ये काम जो देखा था, फिर मैंने बेचना शुरू किया। 8 आने से बस फिर बाद में ये 4 आने 8 आने का बिकता था उस टाइम पर। मैं उसी टाइम पर मैं अपना ये काम शुरू कर लिया। अल्लाह ने मेरी बाँह पकड़ ली, मुझे रोज़ी का बहाना बना दिया मालिक ने। तो ये जो आप रोज़ी रोटी कमाते हैं, ये क्या आप कहाँ कहाँ पे इनको बेचते हैं। कभी लाहौर चले जाता हूँ, कभी मुल्तान भी चले जाता हूँ। बस 7 बार मैं शहर जो मैं खुद बेचता हूँ। ज़िला पाकपतन के साथ अड्डा रंग शाह, वहाँ पर मेरी रहायश है सर। आपको कौन कौन से फ़नकारों के गीत आप इस सिटी में निकाल सकते हैं। अभी ये दूसरा था माड़ा है तो माड़ा साडा यार जो है। फिर बस सोहना लगदा इली वाला धमाल कलंदर शोबाज जी। ये चीज़ बोलता हूँ सर मैं। सीटियाँ ने जी ये मैं आवाज़ा बनाना मुख्तलिफ और बच्चों की रोज़ी अपनी बनाना, तो होर मेरे को कोई वसायल नहीं गा। ये मैं गुजारा करना है, ये मेरा वक्त पास होता है। जिन्हें रब दे शुक्र है उसकी ज़ात का। लेकिन हुण अज महंगाई के बहुत मुश्किल गुजारा होता जिस तरह असीं कर